मैं अमित और आज मैं डॉक्टर श्याम प्रसाद। तो आज देखिए कैसे सर्वाइकल ट्रीटमेंट कर रहे हैं। तो एक राइट का लेग छोटा है तो उसे एडजस्ट कर रहे हैं कैसे। तो आज की जानकारी आपको कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि और भी वीडियो मैं आपके लिए बना सकूँ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।